मेरी गां मारेगा क्या? उल्टा हो। अरे भाई तो यहाँ की माँ चुदा रहा, उधर बैठ जाओ। तू जानता है मुझे? तुमसे मैं पहले कह दिया, तुम्हें यहाँ पर कोई नहीं जानता। खाओ मुखा की नक्शेबाजी दिखाते रहो। आओ चलो। तू देखेगा और ये जानेगा। बेहोश हो जा, बेहोश। हाँ भाई जान गए, तुम बहुत बड़े मादर चौथ हो। करेक्ट राजा भाई।